सो असी जीरे वाले राइस बनाने लिए सबसे पहले असी लाएंगे पतीला, वो पाएंगे अपना देसी घ्यो और देसी घ्यो असी कर लेंगे अच्छी तरह अपना गर्म और उनका वेट करांगे। ठीक है जी। सबसे उस तो बाद लाएंगे बॉयल और पावे अपने चावल तुम जिन्ने अकॉर्डिंग बनाने हैं। मैं इतने 1 गिलास चावल बना लगी हूँ। ठीक है जी। तुम मैं हम दसा ही तुहानू की करना है। अच्छी तरह पहले सबसे पहले इन्हें अच्छी तरह वॉश करना और वधिया जीरे वाला राइस बनाने वधिया वाले चावल लेने बासमती वाले। हम तो साढ़ा देसी घ्यो भी हो गया गर्म, जिसको ऐड ऑन करेंगे अपना जीरा जो कि स्पेशल इंग्रीडिएंट है और जो कि चावल वॉश किए थे उन्होंने और और अच्छी तरह भुन लाँगे ताकि स्वाद साढ़ा और इनहेंस हो। ठीक है जी। दैन आप करना है इसे नमक ऐड ऑन करांगे ताकि साढ़े नमकीन और चावल बने दैन कुछ उन्हें कर लेंगे अच्छी तरह मिक्स। हम अभी 1 गिलास पानी लिता कि चावलों का तो अभी इस की करा एक मैथड यूज होता है और तुम 1 गिलास चावल का लेंदे हो तो 2 गिलास पानी का पाने हैं ताकि सारे चावल खिले खिले बनते हैं। और भी मैं 2 गिलास पानी के पाते हैं ये उन्हें अच्छी तरह मैं मिक्स भी करते हैं। हम बस कवर करके बॉयल करवाएंगे उसके बाद मीडियम फ्लेम से पकाएंगे। तुम देख सकते हो इतना बॉयल भी आना शुरू हो गया और अच्छी तरह बॉयल आना हम असी कुछ भी नहीं करना इन पहले एक बार कड़छी चलावेंगे और इन हम मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह पका लेंगे जब तक ज़्यादा पानी नहीं सुखा। तुम देख सकते हो कि वधिया राइस साढ़े हो गया तैयार और बहुत ही सिंपल जो तरीके के नाल एकदम खिले खिले और बहुत ही वधिया बन गया। ठीक है जी। तुम विआह शादी रेस्टोरेंट वगैरह खाते रहते इतना के चावल जो कि बहुत किसी बच्चे इतना भी खा सकते हो। सो दोस्तों रेसिपी लगी लाइक करना चाहिए सब्सक्राइब करना बोला। सब मिलेंगे तो नेक्स्ट वीडियो से मज़ेदार रेसिपी देना। सो तब तक लिए अपना ख्याल रखो, बड़ा सत्कार करो, मम्मी डैडी प्यार करो। सो अपने आप में हैप्पी रखो। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो तब तक लिए बाय।